गुरदासपुर के पिंड हरचोवाल दे विच अज उस वेले खुशियां दा माहौल बन गया जद पिंड दी धी जीवन जोत कौर फलाइंग अफसर बन के अपने जद्दी पिंड पहुंची है। परिवार दे विच खुशियां सन ते घर दे विच रिश्तेदार ते गुआंढी अफसर धी अते उसके परिवार नूं वधाइयां देण पहुंचे ने। इस स्टोरी दे विच खास यह है कि इस परिवार दे विच पीढ़ियां तों फोस्ट नौकरी करदे हुए लोग मौजूद ने, जिवें कि इस दा दादा पिता अते चाचे JCO दे रैंक तों फौज तों सेवा मुक्त होए सन। ते जीवन जोत परिवार दे विचों तीन पीढ़ियां चों घर दी कल्ली धी है जो अपने परिवार दे विचों अफसर वजों शामिल हुई है। जीवन जोत कौर ने दस्सिया कि अफसर बनन तक उसका एक वड्डा संघर्ष रहा है। उत्थे जीवन जोत ते उसके परिवार ने दस्सिया कि जीवन जोत ने अपनी मैट्रिक अते 12वीं तक की सिक्ख्या पिंड दे बटाला दे एक निजी स्कूल दे विच पूरी कीती है। बाद विच चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी तो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग दे विच ग्रेजुएशन करके इस मुकाम तक पहुंची है। तो तुहानू दस दईए चंगी IT सैक्टर दे विच इस नूं पहला नौकरी मिली सी। 2 साल पहला इसने नौकरी छड्ड दित्ती ते चंगी तनखाह दे उपर नौकरी करदी सी, जिस नूं छड्ड के एयरफोर्स दी अकैडमी हैदराबाद दे विच दाखल हो गई, जिस तों बाद इसने मुकाम नूं हासिल कीता। ਬੈਠਾ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਤੋਂ ਲਵਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਖੁਸ਼ੀਪੁਰ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ ਦਾ AirTV ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਲਾਈਵ। ਅਲੱਗ ਫੀਲ ਹੈ, ਪ੍ਰਾਊਡ ਫੀਲਿੰਗ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਉਹ ਇੰਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੁਸ਼ ਹੈ। ਸੋ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਤਲਬ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਆਈਲ ਅਚੀਵ ਦਿਸ, ਬਟ ਦੈਨ ਮੇਰਾ ਬ੍ਰਦਰ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ, ਉਹਨੇ ਇੰਸਪਾਇਰ ਕੀਤਾ ਸੀ ਐਕਚੁਅਲੀ ਮੈਨੂੰ, ਐਂਡ ਆਈ ਜੁਆਇਨਡ। ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਬਸ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸਪੋਰਟ ਨਾਲ ਉਹ ਬਣਦਾ ਗਿਆ ਆਪਣੇ ਆਪ। ਤੇ ਸਟਰਗਲ ਸੀ ਪਹਿਲਾਂ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ SSB ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਤੀਸਰਾ ਅਟੈਂਪਟ ਸੀ। ਸੋ ਮੈਂ 2 ਵਾਰ ਪਹਿਲਾਂ ਫੇਲਰ ਦੇਖ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ, ਫਿਰ ਦੈਨ ਫਾਈਨਲੀ 3rd ਅਟੈਂਪਟ 'ਚ ਆਪਾਂ ਮਤਲਬ ਮੇਰਾ ਸਿਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਐਂਡ ਦੈਨ ਵਨ ਐਂਡ ਹਾਫ ਈਅਰ ਆਫ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ, ਐਂਡ ਦੈਨ ਫਾਈਨਲੀ ਯਸਟਰਡੇ ਵਾਸ ਦੀ ਡੇ ਜਦੋਂ ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਫਾਈਨਲੀ ਪਾਸ ਆਊਟ ਹੋਈ ਹਾਂ। ਫਾਈਨਲੀ ਇੱਕ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਆਫਿਸਰ ਬਣ ਗਏ, ਉਹ ਵਾਲੀ ਫੀਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਉਹ ਫਾਈਨਲੀ ਮਤਲਬ ਆਈ। मतलब ਇਹ ਡ੍ਰੀਮ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਪਾਪਾ ਮੰਮਾ ਉੱਥੇ ਦੇਖਣ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਯੂਨੀਫਾਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ। ਸੋ ਉਹ ਜਦੋਂ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਉਹੀ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਪਾ ਸਕਦੀ ਉਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸਾਡਾ ਮਾਰਚ ਪਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਪਾਪਾ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਸੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ 2 ਸੈਕਿੰਡ ਦੇਖ ਪਾਈ ਸੀ। ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮਤਲਬ ਉਹ ਇਮੋਸ਼ਨਲ ਮੂਵਮੈਂਟ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਜਾਂ ਉਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ, ਤੇ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇਗਨੋਰ ਜਿਹਾ ਕੀਤਾ, ਸਮਾਈਲ ਪਾਸ ਕੀਤੀ ਐਂਡ ਆਈ ਵੈਂਟ ਮਾਰਚਿੰਗ ਔਨ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਫੀਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਮਿਹਨਤ ਆ ਪ੍ਰੋਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ। ਤੋ ਇੱਕ ਆਰਮੀ ਪਰਸਨਲ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੇਟੀ ਦਾ ਇੱਕ ਆਫਿਸਰ ਬਣਨਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ। ਇਟ ਵਾਜ਼ ਅ ਬਿਗ ਮੂਮੈਂਟ ਫਾਰ ਮੀ, ਆਈ ਥਿੰਕ ਮੈਂ ਪ੍ਰੋਪਰ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਐਕਸਪਲੇਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੇ। ਹਾਂਜੀ, ਇਸ ਮੌਕੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾ, ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਇੱਕ ਬੜਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ IT ਦੀ ਜੌਬ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਹਾਂਜੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਤਾਂ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਸ਼ਾਇਦ ਹੋ ਗਈ ਆ ਮਨ ਚ ਸੀ ਪੂਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮੈਂ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਨਹੀਂ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਉਹ ਜੁਆਇਨ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਡਿਫੈਂਸ ਫੋਰਸਸ ਜੁਆਇਨ ਕਰੂੰਗੀ ਇੱਕ ਟਾਈਮ ਤੇ, ਬਿਕਾਜ਼ ਆਈ ਵਾਸ ਸੈਟੀਸਫਾਈਡ ਵਿਦ ਇਟ। ਬਟ ਦੈਨ ਆਈ ਥੌਟ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਫੈਮਿਲੀ ਮਤਲਬ ਆਪਣੇ ਆਪ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਬਿਕਾਜ਼ ਫੈਮਿਲੀ ਲਾਈਨ ਹੈ ਜੋ ਉਦਾਂ ਦੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਦਾਦਾ ਜੀ, ਨਾਨਾ ਜੀ, ਪਾਪਾ ਸਭ ਆਰਮੀ 'ਚ ਮਤਲਬ ਡਿਫੈਂਸ ਸਰਵਿਸਸ 'ਚ ਸੀ। ਸੋ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਕਦੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਬਟ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਉਹ ਜੀਨਸ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਤੁਹਾਡੇ 'ਚ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਫੈਮਿਲੀ ਬੈਕਗ੍ਰਾਉਂਡ ਆ ਰਿਹਾ, ਇਨਹੈਰਿਟਿਡ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓਗੇ ਡਿਫੈਂਸ ਸਰਵਿਸਸ 'ਚ। ਕਿ ਮੇਰਾ ਬ੍ਰਦਰ ਪ੍ਰਿਪੇਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਉਹ ਮਤਲਬ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਸਰਕਮਸਟਾਂਸਸ ਇਦਾਂ ਦੇ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਤੇ ਕੋਵਿਡ ਸੀ, ਸੋ ਮੇਰਾ ਵਰਕ ਲਾਈਫ ਬੈਲੈਂਸ ਥੋੜਾ ਸਹੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਾਲ ਨਾਲ ਇਹਦੀ ਵੀ ਤਿਆਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਐਂਡ ਫਾਈਨਲੀ ਆਈ ਗੋਟ ਇਨ। ਸੋ ਉਹ ਡੈਫੀਨੇਟਲੀ ਉਹ ਫੈਮਿਲੀ ਦਾ ਤਾਂ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਫੈਕਟਰ ਹੈ ਹੀ ਕਿ ਫੈਮਿਲੀ ਡਿਫੈਂਸ ਸਰਵਿਸਸ, ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਆਈ ਆਲਸੋ ਗੋਟ ਇਨ ਟੂ ਇਟ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਬੇਟਾ AFP ਮੋਹਾਲੀ ਨਾ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਜੋ NDK ਦੇ ਮੈਂ 3 ਵਾਰ ਟੈਸਟ ਨਹੀਂ ਕਲੀਅਰ ਕੀਤਾ ਰਿਟਨ, ਅਤੇ ਲਾਸਟ ਵਿੱਚ SSB ਤੋਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਆਊਟ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਉਸ ਟਾਈਮ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਕਾਰਨ ਬੇਟੀ ਘਰ ਸੀਗੀ ਤੋਂ ਹੋਮਵਰਕ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਅਤੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਉਸ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਮੋਟੀਵੇਟ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਵੀ ਕਰ ਰਹੀ,
आई टी कंपनी ऑलरेडी चंगे पैज के उपर सर्विस कर रही थी, तो बेटे ने काफ़ी मोटिवेट किया मैंने तू तैयारी कर, तैयारी की रिटर्न क्लियर किया। फिर बेटी भी एस एस बी चो आउट हो गई दो दफा, फिर जो दूसरी दफा आउट होकर आई है तो कहीं मैं हूँ तो करना करना, एक मगर मन बना लिया भी हूँ तो करना ही करना, बस एक ही जेद वाला जिमें हो गया। तो सपोर्ट परिवार की पूरी सी, कोई नहीं कर जित जी लैंड में जाने चाहिए जाओ। हम जो कल पास आउट हुई उसे मार्च पास जो है दस तरीक मैं फोन लगी हाँ, बहुत उस टाइम मतलब प्राउड फील हो रहा है क्योंकि मदर फादर लिए बड़ी डिफरेंट जहा हों ना कि बच्चा जो तरक्की करता और खास करके ओनली फील्ड में कि जिद एक डीसी रिटायर हो रहे हो तो वो ऑफिसर जा रहे हो बच्चा कमिश्नर ऑफिसर जा रहा टोटल 83 बच्चे थे जिद 2-3 बच्चे थे जो जे सी ओवर रैंक के, बाकी बहुत उस टाइम खास करके जो बेटियां 28 लड़कियां थी उस टाइम महिला अफसर से बहुत ज़्यादा मतलब चंगा कुछ माहौल बनया उस टाइम। जी किवें दा ये चीज़ सोचते हो कि जो धी अगे वधदी है ना बहुत माण हुंदा इस चीज़ का, जिस तरह परिवार को भी है सारे ही है बहुत करते है, उन्हें छोटे हुंदे तो बहुत मेहनत की है, पढ़ती भी सी ना जो उदो उदो भी यदा बहुत रहा मतलब इस चीज़ के मैं कुछ करना जिंदगी करना है। फिर आई टी च गई फिर इधर जानते जो ये गई है इनू ये ब्रदर ने बड़ा किया कि तू नहीं कर, मैं इनू कहना नहीं मैं जीवन तू ना एक सॉफ्ट जी बच्ची हाँ कि 800 मीटर भी नहीं दौड़ सकती होंगी इन्ना यदा सीगा, अज उत्थे हर एक मतलब पेट दे विच जां कोई भी फिजिकल ट्रेनिंग है वो एक्सलेंट आई है तो मैं तो बहुत खुशी होंगी है यह चीज़ कि अब तक पहुंची है। बेसिकली ये बहुत ही ज़्यादा प्राउड वाली गल है कि डेट माई सिस्टर इज एन ऑफिसर इन इंडियन एयरफोर्स। सो स्टोरी की सी कि आई वॉज प्रिपेयरिंग फॉर एनडीए, फिर एनडीए का एग्जाम चल रहा है तो बेसिकली ऑल थैंक्स टू लॉकडाउन कि लॉकडाउन करके आप घर आए सारे जने, तो लॉकडाउन में मैं अपनी तैयारी करता हूँ सी डिफेंस फोर्सिज की, तो नाल दीदी आई टी जॉब कर रहे फ्रॉम होम, तो मेरे वाल देख के नाल दीदी का खुद का हल्का शौक हैगा सी पहलों, पर ज्यादा शौक आप जो दोनों कट्ठे तैयारी शुरू करनी की उदो शौक लगा मतलब सिलेबस एनडीए का एफ कैट का एयरफोर्स का लगभग सेम सी। सो आप इकट्ठे तैयारी करनी शुरू की थे, फिर आप जिदा इंग्लिश में सिनोनिम्स सेंटेंस होंगे एक दूसरे को सुनने शुरू किए चल तेरी कितनी तैयारी होगी मेरी कितनी तैयारी होगी। सो उस चीज़ में आप दोनों ने एस एस बी इकट्ठिया दीतियाँ पहलो, दीदी के दो फेलियर से पहले एस एस बी के पहलों फर्स्ट स्टेज तो फिर लास्ट स्टेज में एक बार दीदी फेल हो पर जी थर्ड अटैम्प्ट दिता वो रिटर्न फिर एस एस बी जिन्होंने इंटरव्यू कहते एस एस बी 5 दिन का प्रोसीजर है वो जान तुम पहले दिन आउट होने जे जो लास्ट के 5वें दिन आउट होने जे, तो वो जो 5-day प्रोसीजर है वो दीदा लास्ट बार होया देहरादून, तो देहरादून तो दीदी रैकमेंड हो उस बाद मैडिकल आया दिल्ली, तो मैडिकल क्लीयर किया, तो फिर मैडिकल भी टैंपरेरी रिजैक्शन आ जाए वा जिदा किसी की वेट तो होगी किसी की किस चीज़ तो होगी, फिर सारा कुछ क्लीयर करके फिर मैरिटिन होए, तो मैरिटिन हो के अपना फिर अकैडमी ज्वाइन की, तो इस अकैडमी में साल की ट्रेनिंग जी फस्ट ईयर की वो बहुत ही टफ होंगी है, मीनस के नकल्स होंगे ना इन्हों चो खून कट दें एक बार नकल्स तो इन्ना अपनी कोनिया तो, दीदी का वेट से कुछ 57 kgs जो दीदी आए 52 kgs दीदी का वेट, मीनस कि इन्ना ज़्यादा रगड़ा सवेर तो लैके शाम तक, कई बार रात रात के कैंप 20-20 kilometers जोश रनस, फिर नाइट एक्सरसाइजिज कैंप्स इन्ना करके मीनस बंदा जिन्हें कुछ भी ना किया पहलू रनिंग ने की हो कभी वो इन्ना कुछ कर रहा, तो ये बहुत ही वड्डा ग्राफ न इनकलाइन दिंदी है कि इस तरीके ना कोई इन्ना इंप्रूव कर सकता डिफेंस फोर्सिस। तो उस तो बाद फिर 6 महीने की ट्रेनिंग आई बैंगलोर, वो जी पहले साल की ट्रेनिंग उस तो ज़्यादा टफ ट्रेनिंग से, तो वो हाई भी दीदी नकल्स देखोगे ना इतों वाइट होए पे आ इन्ना ज़्यादा खून कटते हैं उत्थे मीनस रगड़ा केंद्र के पूरा ऑफिसर आप कह दें कि ऑफिसर है कि ऑर्डर मार रहा है इदा बन गया ऑफिसर, पर एक ऑफिसर बनने का प्रोसीजर जो खुद ही 3 साल का प्रोसीजर है 2.5 साल का प्रोसीजर है, एंड गवर्नमेंट इज स्पेंडिंग करोड़ ऑन मेकिंग सिंगल ऑफिसर। सो ये काफ़ी प्राउड की गल है कि मैं असिस्टेंट ऑफिसर इन एयरफोर्स।